मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. माई सेल्फ मिसिस पूनम यादव फ्रॉम सूरज स्कूल रेवाड़ी. टूडे इन फिफ्थ क्लास आई वॉन्ट टू टेल यू अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ. लेसन नंबर 3 इज स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ. एंड टूडे इन दिस वीडियो वी विल लर्न अबाउट द स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ, इंटीरियर एंड एक्सटर्नल पार्ट ऑफ द अर्थ. लुक एट दिस, दिस इज योर अर्थ. दिस इज स्फेरिकल इन शेप. द शेप ऑफ द अर्थ इज स्फेरिकल. बेटे ये अंदर से भरी हुई है. We all are living on the earth, not in the earth. We all are living on the earth. And interior of the earth is, number one, the layer is. Look at this. This is your earth and the shape of the earth is spherical. Spherical in shape. And the first layer is, this is crust. We all are living on the crust. When you play in the playground, this is crust layer of the earth. Crust. After crust, we have mantle. Mantle जो है वो दूसरी layer है बेटा हमारी earth की. And this is core. Core, we divide our core into two parts. One is inner core and second one is outer core. First is crust, second is mantle. And third is outer core and inner core. Core को we have divide our core into two parts. In this lesson, we will learn about continental drift theory. Continental drift theory is given by Alfred Wegener. Alfred Wegener ने हमें थ्योरी दी थी continental drift theory. In this lesson, we will learn about continental drift theory given by Alfred Wegener. Interior of the earth, earth का internal part, यानी कि layers of the earth, and exterior of the earth and surface of the earth, volcanoes, floods, droughts, cyclones and earthquake. We will learn these things in this lesson. You already know that the earth is the only planet where life exists. The presence of the land, water and air make it possible for all living things to exist on the earth. Together these three constituents compose the three realms or domains called lithosphere, hydrosphere and atmosphere. Beta, look at this diagram. In ancient time, our earth looks like this. Today we have 7 continents, 5 big oceans, but in ancient time the earth looks like this. This is called Pangaea. The super continents, यानी एक ही continent था और water bodies look like this, इस तरह दिखती थी. ये है the super continent theory. Alfred Wegener believed that long ago all the continents were collectively known as a super continent called the Pangaea. The continents as we know now started drifting apart millions of years ago. आज जो हमारे पास continent है वे टूटे हुए हैं बेटा, 7 parts में divide हो चुके हैं आज. This is creation of various continents was caused due to the movement of the tectonic plates beneath the surface of the earth. जो हमारी earth है इसके अंदर बेटा tectonic plates हैं, उनकी movement के according आज हमारे पास अलग अलग 7 continents हैं. Till date various activities happen on the surface of the earth due to the constant movement of the tectonic plates. The movement of the tectonic plates is also responsible for various natural phenomena like earthquakes, volcanic eruptions, etc. Look at this beta. This is volcanic eruption. ये ज़मीन है हमारी, जो अर्थ है उसकी सरफेस है, उसके ऊपर चाहे माउंटेन हो या प्लेट्यूज हो, यहाँ पे होता है बेटा. लुक एट दिस, दिस इज़ मैग्मा. अर्थ के अंदर मैंने अभी आपको बताया था जो हॉट कोर होती है वहाँ से मैग्मा निकलता है. मैग्मा, और ये देखो ये ऊपर जिस तरह निकल रहा है, दिस इज़ कॉल्ड वेंट. किसके थ्रू बाहर आ रहा है बेटा? ये वेंट के थ्रू. और जब ये बाहर आता है तो ये इसका माउथ है, इसको बोलते हैं क्रेटर. दिस इज़ कॉल्ड क्रेटर. और जब ये बाहर निकल रहा है तो ये जो बाहर आया है, लुक एट दिस, दिस इज़ कॉल्ड लावा. दिस इज़ वोल्केनिक इरप्शन. इसको हम वोल्केनिक इरप्शन बोलते हैं बेटा. दिस इज वोल्केनिक इरप्शन. स्टार्टेड विद मैग्मा. मैग्मा किसके थ्रू बाहर आ रहा है? वेंट. और जहाँ से बाहर आ रहा है, जो उसका माउथ है, दिस इज़ कॉल्ड क्रेटर. एंड जो बाहर निकल रहा है, जो हमें मिला है, वो है, दिस इज़ कॉल्ड लावा.
दिस इज योर एक्सरसाइज आई वॉन्ट टू एक्सप्लेन फॉर यू. नंबर वन इज द कॉन्टिनेंट्स एंड ओशियंस फ्लो टूगेदर फॉर्म द अर्थ्स क्रस्ट. जो हमारे ओशियंस हैं कॉन्टिनेंट्स हैं वो मिलकर क्या बनाते हैं बेटा, क्रस्ट. जिस लेयर पे आप लोग लिव कर रहे हैं दिस इज कॉल्ड क्रस्ट. सेकेंड वन इज द कॉन्टिनेंट ऑफ सॉरी द कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी वाज पोस्टुलेटेड बाय अल्फ्रेड वैगनर. जो कॉन्टिनेंटल हमारी थ्योरी है वो किसने दी थी बेटा, अल्फ्रेड वैगनर ने. द चेंजेस इन द इंटीरियर ऑफ द अर्थ दैट कॉज वोल्केनिक इरप्शंस अर्थक्वेक्स सुनामीज एट्सेट्रा आर रैपिड. ये चेंजेस जो हो रहे हैं हमारी अर्थ में दिस इज कॉल्ड रैपिड चेंजेस. निफ इज अनदर नेम फॉर कोर, NIFE. निफ इज द अनदर नेम ऑफ कोर. कोर का अनदर नेम इसलिए दिया गया है क्योंकि हमारी जो अर्थ है इसमें सबसे ज़्यादा बेटा दो मेटल होती हैं, नंबर वन निकल एंड दूसरी है आयरन. इसलिए जो कोर है उसका अदर नेम दिया गया है निफ. आई विल एक्सप्लेन यू इन द रीज़न. द हॉट मैग्मा इज थ्रोन आउट थ्रू द वेंट. जो हॉट मैग्मा था वो किसके द्वारा किसके थ्रू बाहर निकाला जा रहा है बेटा, वेंट. द थ्योरी दैट एक्सप्लेन्स द फॉर्मेशन ऑफ द यूनिवर्स इज कॉल्ड. हमारा यूनिवर्स जो थ्योरी दी गई है कौन सी थ्योरी है बेटा, बिग बैंग थ्योरी. द वायलेंट ट्रेम्बलिंग ऑफ अर्थ इज नोन एज एन अर्थक्वेक. भूकंप, एक वर्ड आपने सुना है भूकंप. भूकंप कब आता है बेटा, जो हमारी अर्थ वायलेंटली ट्रेम्बलिंग करती है, बहुत तेजी के साथ जब हिलती है दिस इज कॉल्ड अर्थक्वेक. द डैश इज द लिक्विड मास ऑफ रॉक्स फाउंड बिलो द अर्थ इंटीरियर. हमारे अर्थ के अंदर जो हॉट लिक्विड मास है उसे हम क्या बोलते हैं, दिस इज कॉल्ड मैग्मा. द माउथ ऑफ ए वॉल्केनो इज फनल शेप्ड एंड इज कॉल्ड ए क्रेटर. जो वॉल्केनो का माउथ था ऊपर उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, क्रेटर. फनल शेप में होता है ये. वेन द अर्थ ट्रेम्बल्स इन ओशियन फ्लोर इट कॉजेज डिस्ट्रक्टिव वेव्स नोन एज सुनामी. टी से स्टार्ट होता है बेटा लेकिन टी की साउंड नहीं है यहाँ पे, सुनामी जैपनीज वर्ड है इसलिए सुनामी. When the earth trembles in the ocean, जब वही हमारी अर्थ ओशियन के अंदर ट्रेम्बल करती है, हिलती है बहुत तेज़ी के साथ, तो ये किस चीज़ का कारण बनता है, सुनामी. Look at the questions बेटा. Define the terms. Pangaea. Pangaea मैंने अभी आपको बताया था. All the land masses together formed a super continent known as Pangaea. जब हमारी land masses एक साथ मिल जाती हैं जो पहले के टाइम ancient time में थी, this is called super continent and known और किस नाम से जाना जाता है, Pangaea. Second one is Panthalassa. In ancient time there was only one water body known as पैंथलासा. आज हमारे पास फाइव ओशियन हैं, फाइव बिग वाटर बॉडीज है, लेकिन एंशियंट टाइम में क्या था कि वो एक ही थी इसलिए उसका नाम था पैंथलासा. व्हाट इज कॉन्टिनेंटल थ्योरी. ड्यू टू इंटरनल मूवमेंट ऑफ द अर्थ द लैंड मासेस बिगेन टू मूव अवे फ्रॉम ईच अदर फॉर्मिंग कॉन्टिनेंट्स इज कॉल्ड कॉन्टिनेंटल थ्योरी. इट मीन्स जो हमारी अर्थ है उसमें जब इंटरनल मूवमेंट हुई, ज़मीन के अंदर जो मूवमेंट हुई उससे जो लैंड मासिस थी, ज़मीन के टुकड़े थे, वो अलग अलग बिगेन टू मूव अवे फ्रॉम ईच अदर, एक दूसरे से दूर होने लगे बेटा. जैसे कि सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं आज हमारे पास, तो आपने सुना है एशिया, अफ्रीका, यूरोप, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया एंड एंटार्क्टिका आर द सेवन कॉन्टिनेंट्स. तो जब ये अलग हुए दिस इज कॉल्ड कॉन्टिनेंटल थ्योरी एंड गिवन बाय अल्फ्रेड वैगनर. व्हाट इज ए वोल्केनो. वोल्केनो क्या होता है बेटा, ए माउंटेन विद एन ओपनिंग थ्रू विच द मोल्टन लावा गैसेस एंड रॉक पीसेस आर थ्रोन आउट इज कॉल्ड ए वोल्केनो. वोल्केनो क्या होता है बेटा, जब माउंटेन के मुंह से यानी कि पहाड़ों के ऊपर से जब विद एन ओपनिंग थ्रू और उसका मुंह ओपन होता है विच द मोल्टन लावा और वहाँ से गर्म पिघला हुआ लावा बाहर निकलता है, गैसेस निकलती हैं एंड रॉक पत्थर निकलते हैं आर थ्रोन आउट बाहर फेंके जाते हैं दिस इज कॉल्ड वोल्केनो. लुक एट दिस, दिस इज वोल्केनो. इज दिस क्लियर. क्वेश्चन इज हाउ डज एन अर्थक्वेक ऑकर. अर्थक्वेक यानी भूकंप किस तरह आता है बेटा. द वायलेंट ट्रेम्बलिंग ऑफ द अर्थ क्रस्ट इज नोन एज एन अर्थक्वेक. जब अर्थ यानी हमारी जो पृथ्वी है उसके अंदर वायलेंट ट्रेम्बलिंग बहुत तेजी के साथ, ट्रेम्बलिंग यानी हिलना होता है, कंपन होता है, उसे कहते हैं अर्थक्वेक.
What is a tsunami? A tsunami is a series of underwater waves created in an ocean by an earthquake and volcanic eruption. जब ज़मीन के नीचे ओशियन के नीचे जो ज़मीन है उसमें अर्थक्वेक आता है या वोल्केनिक इरप्शन होता है तो वेव्स जो होती हैं अंडर वाटर वेव्स होती हैं वो बहुत तेज़ी के साथ बाहर आती हैं बेटा. द ए सुनामी इज़ अ सीरीज ऑफ अंडर वाटर वेव्स क्रिएटेड. कब क्रिएट होती हैं? क्रिएटेड इन एन ओशियन बाय एन अर्थक्वेक एंड वोल्केनिक इरप्शन. गिव रीजंस. द कोर ऑफ द अर्थ इज कॉल्ड एन आई एफ ए निफ. मैंने अभी आपको बताया था जो कोर पार्ट है उसको हम निफ बोलते हैं. रीजन क्या है? कोर इज द सेंटर ऑफ अर्थ एंड मेड ऑफ टू हैवी मेटल्स. जो कोर है वो टू हैवी मेटल से बनी हुई है, निकल एंड आयरन. इसलिए इसको क्या बोला गया है? एन आई एफ ए निफ. सेकेंड था आपका क्वेश्चन, द वाटर बॉडीज ऑफ अर्थ आर यूजफुल टू अस इन मैनी वेज. जो हमारी वाटर बॉडीज हैं वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हैं. किस लिए? इसका रीज़न दीजिए. द वाटर बॉडीज आर होम टू मैनी वाटर एनिमल्स. बहुत सारे वाटर एनिमल्स वाटर बॉडीज़ में लिव करते हैं एंड आर ऑल्सो अ सोर्स ऑफ वाटर ट्रांसपोर्ट. हमारा वाटर ट्रांसपोर्ट इसमें सबसे ज़्यादा होता है वाटर बॉडीज़ में. एंड साल्ट, हमें नमक मिलता है. एंड इलेक्ट्रिसिटी में भी वाटर बॉडीज़ हमारी हेल्प करती हैं. थर्ड इज़ सुनामी वेव्स आर डिफरेंट वेव्स वी यूजुअली फाइंड ऑन द कोस्ट. हम जो और अनदर डे जो देखते हैं अपनी वेव्स जो लहरें देखते हैं उनसे अलग होती हैं. सुनामी की जो लहरें होती हैं वेव्स होती हैं डिफरेंट होती हैं. वाई दिस? व्हाट इज़ द रीज़न? ए सुनामी इज़ अ सीरीज ऑफ अंडर वाटर वेव्स. सुनामी ज़मीन के अंदर यानी कि जो ओशियन है उसके अंदर जो वेव्स हैं उसके अंदर जो वोल्केनिक इरप्शन होता है या अर्थक्वेक होता है उससे क्रिएट होती हैं बेटा. इसलिए ये बहुत ऊंची जाती हैं और बहुत ज़्यादा नुकसान भी करती हैं. ए सुनामी इज़ अ सीरीज ऑफ अंडर वाटर वेव्स क्रिएटेड इन एन ओशियन बाय एन अर्थक्वेक एंड वोल्केनिक इरप्शन. सो सुनामी वेव्स आर डिफरेंट वेव्स. इसीलिए जो सुनामी वेव्स होती हैं वो डिफरेंट होती हैं. In the last, I want to tell you this video will help you in the explaining, in the understanding the lesson number 3, the structure of the earth. Thank you and have a nice day.